हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। देखिए, एक टैबलेट आपकी खांसी, आपका ज़ुकाम, आपकी खुजली और आपके नाक से पानी आना, आपकी आंखों से पानी आना और तरह तरह की जितनी भी एलर्जियाँ हैं वो सारी दूर कर देगी। आप खुद चाहते होगे कि ऐसी टैबलेट कोई मिल जाए जो एक ही टैबलेट सारे काम कर जाए। तो मैं आज आपको ऐसी ही टैबलेट के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा, वीडियो स्किप मत करना, मिस मत करना, वीडियो में एंड तक बने रहना। उसके इस्तेमाल करने का तरीका, उसकी MRP बहुत कम पैसों में मिलती है, वो आपको कहीं से भी आप परचेज कर सकते हैं पूरे ऑल ओवर इंडिया में। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना और अपने भाई के लिए एक प्यारा सा कमेंट करना, हौसला बुलंद करने के लिए। बाकी आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ के साथ बेल आइकन ऑल पर क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। तो चलिए आज का अपना हेल्पफुल वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये इम्पॉसिबल सा लगता है कि जब आप सुनते हो कि एक टैबलेट इतने सारे फायदे कर सकती है, वो भी बहुत कम पैसों में। आप खुद सोचें कि 10 टैबलेट का स्टेप अगर आपको 10-15 रुपये का मिल जाए और वो 10-15 रुपये में आपकी मतलब खांसी, जुकाम, गले में खराशें, खुजली, आंखों से पानी आना, नाक से पानी आना, सारी परेशानियों का अगर सॉल्यूशन मिल जाए तो आप खुद मतलब इम्पॉसिबल सा लगता है ना ये सुन के। तो ऐसा ही कोई प्रोडक्ट आज मेरे पास होने वाला है, उसकी मैं डोज और आपको सारी चीज़ें बताऊँगा। तो देखिए, आज का जो मेरा प्रोडक्ट होने वाला है वो है सेटमैक्स टैबलेट। ये आप देख सकते हैं, ये सेटमैक्स है। अब मैं आपको इसको लोग जानते होंगे कि सिट्राजिन के नाम से आप जानते होंगे। CZ3 के नाम से एथिकल आती है और सिट्राजिन इसका फार्मूला होता है। CZ3 के नाम से आपको पूरे ऑल ओवर इंडिया मिल जाएगी, सिट्राजिन के नाम से भी आपको पूरे ऑल ओवर इंडिया मिल जाएगी। अब मैं आपसे बात करूँगा, देखिए ये पहचान होती है इसकी, लंबी टैबलेट आती है। वहीं मैं आपसे बात करता हूँ, देखिए खांसी, जुकाम, गले में खराश या अगर आपके नाक से पानी आना, आँखों से पानी आना या खुजली हो रही है तो आप इसको इस्तेमाल कर जरूर देखना। ज़्यादातर डॉक्टर जो हैं इन सारी परेशानियों में इस टैबलेट का कॉम्बिनेशन ज़रूर बना के देते हैं। खुजली होती है तो उसके साथ साथ खुजली के हिसाब से उसका कॉम्बिनेशन बना देते हैं। गले में खराशें होती है तो वो उसी हिसाब से उसका कॉम्बिनेशन बना देते हैं। खांसी या जुकाम होता है तो उसी हिसाब से वो उसका कॉम्बिनेशन बना देते हैं। तो आप इसको इसी हिसाब से कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। मैंने सारी वीडियो दे रखी है मेरे चैनल पर, आप विजिट करें, आपको सारी वीडियो मिल जाएंगी। तो मैं आपसे बात कर लेता हूँ इसके इस्तेमाल करने की। तो देखिए, अगर आपकी एज 12 साल है तब आप इसकी टैबलेट की फुल टैबलेट की डोज लेंगे। 12 साल में आप इसको सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम ले सकते हैं। वहीं अगर आप खुजली के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो खुजली के साथ आप एविल टैबलेट या कोई और भी टैबलेट इस्तेमाल करेंगे जिसमें एंटीबायोटिक वगैरह मिक्स होगा, तो आप खुजली के लिए जब आप इस्तेमाल करेंगे तो आप सुबह और शाम इस्तेमाल करेंगे। खांसी, जुकाम, गले में खराश, नाक से पानी आना या आँखों से पानी आना, इन चीज़ों में अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप 3 टाइम ले सकते हैं। वहीं बात करता हूँ कि आप उससे कम अगर आपकी एज है, मान लो 12 साल से अगर आपकी एज कम है, तब आप इस टैबलेट की हाफ डोज कर लें। बाकी जैसा डॉक्टर आपको प्रेस्क्राइब करेगा आप उसी हिसाब से इसको इस्तेमाल करेंगे। मैं वहीं आपसे बात कर लेता हूँ इसके अंदर सिट्राजिन कंटेंस की, मतलब सिट्राजिन इसके अंदर कितनी मिक्स की रहती है। तो सिट्राजिन इसके अंदर 10 mg है और सिट्राजिन 10 mg ही आती है। इसको आप ऑनलाइन या ऑफलाइन कहीं से ही परचेज कर सकते हैं, पूरा ऑल ओवर इंडिया में आपको ये मिल जाएगी। किसी भी एरिया में आप कहीं भी सही बिलोंग करते हो, आपके सारे मेडिकल स्टोर पर ये अवेलेबल होगी। अब मैं आपसे बात कर लेता हूँ इसकी कंपनी की। तो मेरे पास जो है ये फिलहाल यूनिप्लस की है। और बात करूँगा मैं आपसे इसके साइड इफेक्ट की, तो कोई साइड इफेक्ट नज़र नहीं आते हैं, ना ही कोई लीवर पे, ना किडनी पे, ना प्रेगनेंसी में, और ना ही कोई साइड इफेक्ट ऐसा नज़र आता है कि जिससे सुस्ती आती हो। साइड इफेक्ट तभी नज़र आएंगे, जैसे सुस्ती आने का चांस आपको तब बनेगा जब आप एंटी एलर्जिक दवाएँ और साथ में लेंगे। जैसे मान लीजिए एविल लेंगे आप या और कोई एंटीबायोटिक लेंगे कोई हैवी, तो हो सकता है आपको सुस्ती आए। उसमें कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है, दवा का असर खत्म होते ही वो साइड इफेक्ट खत्म हो जाते हैं। अब मैं आपसे बात कर लेता हूँ इसकी लास्ट में MRP की। तो ये 10 टैबलेट का स्टेप 14 रुपये का मिलता है। इसको आप ऑनलाइन या ऑफलाइन कहीं से ही परचेस कर लें। जैसे मैं आपको बता रहा था, 10 रुपये से लेकर 15 रुपये तक के आसपास ये आपको मिल जाएंगी 10 टैबलेट। आप इसको परचेस करके घर पर रख लें, किसी टाइम पर भी ज़रूरत पड़ सकती है। खांसी, जुकाम, नज़ला अगर हो रहा है तो आपको, तो अगर खुजली भी हो रही है तो आप इस टैबलेट को एक सिंगल खा लें, आपको काफ़ी हद तक आराम मिल जाएगा। तो आज की वीडियो यहीं खत्म करते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना, अपने भाई के लिए एक प्यारा सा कमेंट कर देना, और अगर आपके माइंड में फिर भी कोई क्वेश्चन रह गया हो जो मैं ना बता पाया हूँ तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर कर देना, मैं आपके लिए वहाँ पर उसका रिप्लाई दे दूँगा। तो चलिए कल फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखें, अपने भाई को इजाज़त दें। ओके, बाय।